السلام علیکم ناظرین، پروگرام نیوز ٹاک میں اواں کے بھلیکار چوں تھا۔ ناظرین، چائنا میں پکڑیل جو کرونا وائرس ہے وہ ہن وقت تھی بدھائے پہ تو دنیا کے 17 ملکن تھی پکڑ جی چکو ہے، وڈے تعداد میں مہنگے جکے ان میں متاثر تھن پیا۔ ہن وقت تھی جکا صورت حال ہے تو رگو چین میں 180 کے لگ بھگ مہنگے بدھایا پن جکے فوت تھی چکا ہے، 81,000 کا ودھیک مہنگے بدھایا پن جن میں یہ وائرس ہوجن جو خدشو ہے، جن کا پوئے انہوں نے پورا جو صوبہ ہے ان کے سیل کر چڈی ہے، اتنے وڈے لیول تے قدم کھیا پن تو ان وائرس سے ضابطوں کی آندو وجے۔ روس کے حوالے سے یہ اطلاع اچن پہ انہوں نے چین سے لگنڑ پانی کا بارڈر ہے وہ بند کر چڈی ہے۔ اج ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جگہ ان جو اجلاس تھے پو ان میں یہ غور کیا پہ تو چین تے سفری جگہ پابندیوں وہ لگائی وجن، مختلف جے قدم کھیا پہ وجن ان وائرس ایکڑو تو اجا تھی بدائے پہ کوئی علاج بھی کون، جے مہنگ متاثر تھن تھا چین قدم کھڑے پیو۔ پاکستان میں وڈو تعداد ہے چینن جو، سی پیک کا پوئے جے کہ چائنیز چینی مانو ان شہری ہیں وہ سجے ملک کے مختلف ہندن تے تھرپارکر ہو جے کراچی ہو جے پنجاب یا مختلف علاقہ یا چینی صوبن میں مختلف منصوبن تے کم کن پیا۔ کمری سال جو انہوں نے شروع تھے تو کھوڑ مانو ہوتے واپس ویل ہیں اتنا جڑے واپس ہندا تھی وہ خدشو ڈکھارے پنے تو مے بھی انہوں سے گڈ کو وائرس اچے اساون جے یہ اطلاع اچن پیا۔ انیا تائی جے اسکیننگ جو مشینوں ان کی بھی کھوٹ ہے چائنا میں وہ گھرائیں پن ایئرپورٹ سے کی ان کی جگہ ٹیسٹ تھے۔ 40,000 کا ودھیک پاکستانی بدھائے پن تو چائنا میں جے اتنے رہن تھا، کچھ واپاری ہیں، عام شہری ہیں، اسٹوڈنٹ جو شاگرد جے ان جو وڈو تعداد ہے ان کے وارس اتنے پریشان ہیں۔ مختلف ویڈیو بیان اتنا اچن پہ جے مختلف چینلن سے ہلن پیا تھا اتنے فاتل جے پاکستانی ان کے واپس گھرایا وجے۔ اج پردہی ترجمان پریس کانفرنس کئی ان بدھایا تو اجا تھی کئی بھی ملک پانچ شہری جے ان چائنا میں واپس نہ گھرایا، پر اتنے یہ بھی خبروں ہلن پی تو جاپان پانچ 400 کا ودھیک جے شہری ان واپس گھرائے ورتا ہے، امریکہ 210 مہنگ جے چین میں رہل ہوا ان کے واپس گھرایا ہے، پاکستان میں بار بار یہ ڈیمانڈ اچے پہ فاتل مان کے ہاں گھرایا وجے پر بدھائے پہ تو ان میں کچھ جے قانونی گھرجوں اڑی ہیں ان میں کافی ٹائم لگے تو چائنا کی حکومت شاید یہ فیصلہ کیا ہے تو اتنے پہرے ان کی ٹیسٹ تھی جن کے نہ ہوں ان کے پاکستان چڈی ویسے ان کے کرے ڈلے پہ تھے۔ اج لاہور میں اساں کے احتجاج تھیندے بھی نظر آیا تو مختلف جے شاگرد چائنا میں پڑھن تھا انہاں دے وارثاں احتجاج کیو، شہباز شریف صاحب جو بیان ہلے پیو وہ بدائن مطالبہ پیا کن حکومت کا نیٹ پاکستانی شہرین کے چھو نہ پیو گھرایا وجے، حکومت رنڈکوں چھو پئی وجے فوری طور پاکستان جے جے شہری چین میں ان کے واپس گھرایا وجے۔ تو ان صورتحال سے پانچ اج پروگرام میں اسیں گال بول کرداسیں حکومت کہڑا قدم کھڑے پئی یا کھڑن گھرجن پانچ شہرین کے واپس گھرانے لائے، ان سے گڑو گڈ جے اتنے مہنگا ہیں چین جا ان کی بھی ٹیسٹ تھن کھپے۔ اج یہ اطلاع پنجاب میں 500 کا ودھیک جے مختلف منصوبن سے کم کن پیا چائنیز ان کی شاید ٹیسٹ ورتی وئی ہے۔ 4 پاکستانی آلریڈی بدھائے پہ تو متاثر تھیا ہیں ان وائرس میں انہوں جو علاج بھی ہلے پہ ان پہ پان گال بول کرے اصل ڈپ وڈو یہ ہے تو اِسی ان ملک میں رہوں تھا یا اصل جو صوبہ جتنے اصل نظر اچھے تو ڈینگی سے اِسی کنٹرول کون تھا کر سکوں، ملیریا ہوجائے اُرڑی جڑی بیماریوں عام بیماری ان سے ضابطوں اِسی نتھا آنے سکوں، خدا نخواستہ جی اڑے قسم جو وائرس اتنے فیل جائے تو اِسی صورتحال کتنے ونی پہنچی اِسی دعائی کر سکوں تھا یہ شے اتنے نہ اچھے چاہ چین میں یہ بھی خبروں ہیں تو ان 48 کلاکن میں 1,000 بسترن سے مشتمل پوری ہاسپٹل ٹھائے چڈی اساں کے اجا تھی اسکریننگ جو مشینوں وہی کون تو اصل ایڈی وی لیول سے انتظام کیے کر سکتی سو پانچ پروگرام میں اِسی انہیں گال بول کرا گڈو گڈ ملک میں مہنگائی کی جا صورتحال ہے، مہنگائی میں مسلسل واد تھن کا پی ٹی آئی حکومت کے لیے تمام گھنا چیلنجز ودھن پیا، عام مہن جو داہوں نکری ویئن ہیں، یہ خدشو ظاہر کیا پہ جن سے ضابطوں نت آندو وجے تو اپوزیشن تو پانچ جگہ تھی پر جے عام مہن وہ پی ٹی آئی حکومت لائے وڈو مسئلہ پیدا کر سکتا ہی وڈو اسکینڈل تھی سکے تو ان حکومت کے لیے مسئلہ پیدا تھی سکن تھا۔ گزر ڈی اصا کے نظر آیا تو پنج رکنی کا کامیٹی ہے معاشی ٹیم کی جگہ ہے پنج وفاقی وزیرن تو مشتمل وزیر اعظم صاحب ٹھائی ہے جا جائزوں وٹھی دین اوچتو تھل مہنگائی جا ذمہ وار کیر ہیں شوگر مافیا ہوجائے یا اٹے جا بحران جا ذمہ وار ان خلاف کاروائی تھی سو یہ اج اصل پروگرام جو ٹاپک ہوں ان سے اِسی گال بول کرسی مخدوم موزم قریشی صاحب ہیں پاکستان پیپلز پارٹی جا اگوان ہیں سید ممتاز علی شاہ صاحب پی ٹی آئی جا اگوان ہیں انہوں نے جوائن کیا ہے تمام گھنی مہربانی سے ہماری بہت شکریہ سر آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ اگر ہم شروعات اس پہ کریں ہم تو دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اس طرح کیونکہ چائنیز بڑی تعداد میں یہاں پر رہتے ہیں ہمارا بارڈر ان سے ملتا ہے جیسے رشیا نے تو بارڈر سیل کر دیا اور بہت سارے ممالک ہیں جو اپنی فلائٹ ملتوی کر رہے ہیں یا بند کر رہے ہیں کہ نہیں ہم چلا سکتے تو کس طرح دیکھتے ہیں اوور آل یہ تو ایک ہم اس کو کیا کہہ سکتے ہیں ایک وائرس ہے پھیلا ہے کہیں بھی ہو سکتا ہے تو کیا اقدامات ہمیں اٹھانے چاہیے حکومت کے لیول پر یا کیا کرنا چاہیے؟
देखिए सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया निशी साहब, आपने मुझे एक मतलब फिर इस प्रोग्राम में मदू किया। देखें ये एक, इसे हम अगर कहें तो कुदरती आफत है ये, और इसके लिए कभी भी प्रिकॉशंस कभी भी कहीं पे भी किसी भी मुल्क में गवर्नमेंट लेवल पे इस तरह से नहीं प्रिकॉशंस होते। अचानक से ये मसला पूरे इंटरनेशनली तमाम ही ममालिक को ये दरपेश है, और चाइना क्योंकि हर जगह पे चाइना की पॉपुलेशन, चाइना के लोग तकरीबन हर मुल्क में मौजूद हैं, और पाकिस्तान के अंदर सिंध में, पंजाब में, इस्लामाबाद, गवादर में, इनफैक्ट चारों सूबों के अंदर मौजूद हैं। तो इसके लिए बेस्ट तो यही है कि जो अर्ली स्टेजेस के ऊपर जो प्रिकॉशंस हैं, जिसके अंदर वो मैं आज देख रहा था एक वीडियो उसके ऊपर यूट्यूब के ऊपर भी अवेलेबल थी कि रिस्पायरेटरी के अंदर अगर इन द बिगनिंग वायरस होता है तो अगर कोई गर्म पानी पीता है और उसके अंदर वो बता रहे हैं कि ये उससे कंट्रोल हो जाता है इन द बिगनिंग, लेकिन जब वो आपकी पूरे लंग्स को कैप्चर कर लेता है तो उसके बाद फिर वो संभालना मुश्किल है। तो इसके लिए अभी डॉक्टर्स वगैरह ने कुछ केसेस तशखीस हुए हैं पाकिस्तान के अंदर भी, सिंध के अंदर भी हुए हैं, और लेकिन अभी उसके ऊपर हतमी तौर पे कोई, अगर हम ये कहें कि कोई क्योर दरियाफ्त हो गया है तो वो तो नहीं है, बट लेट्स होप फॉर द बेस्ट और अल्लाह पाक महफूज रखे सबके घर। आज एक एहतजाज भी हुआ है इसके सिलसिले में, लेकिन जो है वो कोई ऐसी एंटीडोट जिसे हम बोलते हैं कि कोई ऐसी दवा या कोई दुनिया में अगर हो तो वो हम यहाँ पे प्रोवाइड कर सकें, लेकिन पूरी दुनिया में ही अनफॉर्चुनेटली अभी तक इसकी कोई क्योर नहीं दरियाफ्त हो सकी। अब मैं इस कोरोना वायरस के ऊपर तो मैं यही कहूँगा कि एक काम हम कर सकते हैं कि जितने भी लोग चाइनीज़ जो एयरपोर्ट से हमें हकीकी तौर पर डेटा मिल सकता है कि जो आ रहे हैं उनका हम प्रिलिमिनरी जिसे हम अर्ली स्टेज के ऊपर जो एक चेकअप हो सकता है वो करके, ताकि अगर उनको अगर उनमें ये चीज़ें पाई जाती हैं तो फिर ये है कि उनको हॉस्पिटल शिफ्ट किया जाए रादर देन के वो पब्लिक के अंदर जाएं और उससे जो है वो और चीज़ें स्प्रेड हो। इतला तो आज यही है कि कराची पोर्ट पर जितने भी चाइनीज़ आते हैं बारिश उनको पोर्ट तक ही महदूद किया गया है, या कराची एयरपोर्ट पर। अब तक तो हमें ये भी बातें चल रही कि कोई इंतजाम नज़र तो आ रहे हैं, लेकिन प्रॉपर जो स्कैनिंग की मशीनें हैं वो भी नहीं है, ये जैसे ऐसे कर रहे हैं कि चाइना से अभी मंगाई जा रही है। तो साईं जे एहतजाज जो जिक्र के उहे इन शागिर्द जेके उते पढ़न पिया लाहौर में अॼु एहतजाज थियो आहे, त असां वटि हींअर ज़ाहिर ॻाल्हि आहे जंहिंजो बि ॿार उते पढ़ंदो हूंदो या जंहिंजो बि उते बिज़नेस हूंदो, हुन जा माण्हू फैमिली ज़ाहिर परेशान आहे, वॾी हिकिड़ी पाकिस्तान में डिमांड इहा अचे पई, मुख़्तलिफ़ वीडियो बयान बि मां ॾिसंदा हूंदो हेडलाइन में हलनि पिया, असांखे फौरी तौर ते पंहिंजे मुल्क घुरायो, त उन में पीटीआई हुकूमत ते सवाल उथनि पिया त उहे उन में डिले छो पई करे, जीअं इंट्रो में असां ॿुधायोसीं शायदि इहे आहिनि जो चाइनीज़ हुकूमत जूं के रिक्वायरमेंट आहिनि, या छा सूरत हाल जो डिले छो पियो थिए, जीअं जापान घुराए वरिता आहिनि पंहिंजा, अमेरिका पंहिंजा शहरी घुराए वरिता आहिनि, पर पाकिस्तान जो अञा ताईं को बि माण्हू उतां न आयो आहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, महिरबानी तव्हांजी, असां हिते रुजू कयो। साईं पहिरियां अर्ज़ु इहो आहे की जंहिं जेके शागिर्द जी वीडियोज़ हलियूं आहिनि टीवी ते सुबुह खां बि हलनि पियूं, कल्ह खां बि हलियूं आहिनि, इहे उन प्रोविंस में मौजूदु आहिनि आउटब्रेक थी आहे जिते, ऐं उहो प्रोविंस जेको आहे लॉकडाउन थियल आहे हींअर, उन प्रोविंस में न कंहिंखे वञणु अलाउ आहे न निकिरणु अलाउ आहे, इहे उते ई वीडियो जेके अचनि पियूं, इशू इहो आहे। इन खां अलावा जेके बाक़ी पाकिस्तानी हिते मौजूदु आहिनि, कोई 26,000 ॿुधाए पियो, कोई 40,000 ॿुधाए पियो, काफ़ी अचनि पिया वापसि, ऐं इन स्कैनिंग मशीन ना हिकिड़ी किट अचे थी जी वायरस खे चेक करण लाइ हूंदी आहे, उहो किट पाकिस्तान पहुचणु शुरू थी वञणियूं, 40,000 इनिशियली पहुची चुकियूं ऐं ॿियूं अचनि पियूं पयां, ऐं इनखे मज़ीद जेको कंट्रोल करणु रुगो पाकिस्तान न पर चाइनीज़ त पूरी दुनिया में मौजूदु आहिनि, ठीकु आहे, ऐं बाक़ी मुल्कनि जे पंहिंजा माण्हू तव्हां घुराए वरिता आहिनि। ॾिसो असांजे पाकिस्तान एतिरो अफेक्टिव इन हिसाब सां कोन रहियो आहे, न असांजी एयरलाइन एतिरो अफेक्टिव आहिनि, इहो ईअं ई थींदो आहे न, तव्हांजे घुराइण सिस्टम हूंदो आहे। हाणे पहिरियां त इहो की जेके बि आया आहिनि, मूं त CNN ॾिठो पियो, हाणे की पाकिस्तान चैनल जी ॻाल्हि कयूं त कोई क्वेश्चन थिए न, पर CNN ते इहो आयो पिए त 14 डेज़ कंपलसरी आहे की हू जेके बि ॿाहिरि मुल्क जा माण्हू वञनि था, हुननि जा कैंप लॻाया आहिनि एमरजेंसी, उते हुननि जा पंहिंजा डॉक्टर्स बि आया आहिनि, जीअं फ्रांस जा हुआ, इटली जा हुआ, जर्मन हुआ, ॿिया हुआ, त हुननि पंहिंजे हुनखे 14 डेज़ रखियो आहे क्वारंटीन में, ऐं हुनखे चेक कयो, 14 डेज़ खां ख़तमु थींदे ई हुनखे अलाउ कयो पियो वञे वञण लाइ, छो हिन सिम्टम्स जेके आहिनि जेको आहे हींअर ताईं एक्सपेक्ट कयो पियो वञे त 14 डेज़ में क्लियर ख़बर पइजी वेंदा हलिया त हिनखे इहा वायरस में जेको आहे हिनखे अफेक्टेड आहिनि की न आहे। पर इहो बि गॾु वटि चयो पियो वियो जेको पंहिंजे इंटरनेशनल डॉक्टर्स हुआ हुनजो रिसर्च ऐं प्रोफेसर्स जी मूं ॾिठी पए जेको आहे BBC ते बि आयो पिए, त हुननि चयो पिए की थी सघे थो इहो पीरियड घटिजी वञे हलियो, छो त हीअ वायरस जेकी आहे जेतिरी तेज़ माण्हू खे जेको अफेक्ट करे थी त थी सघे थो हिनखे हफ़्तो या 5 ॾींहं जो जेको पीरियड ठाहियो वञे, छो त 48 आवर्स में चाइनीज़ रिपोर्ट आहे त हीअ माण्हू खे अफेक्ट करे थी वञे हली, पर सिम्टम्स ज़ाहिर थियण थोरो टाइम लॻे थो, इन करे
ऐं ॿी ॻाल्हि की चाइनीज़ जेको गवर्नमेंट जो बि आयो पियो त असां जिथे जिथे असांजा चाइनीज़ वञनि पिया या उन्हनि मुल्कनि खे अफेक्ट थिए त असां उनखे सपोर्ट कंदासीं। जीअं पाण वटि हाणे 26 बिलियन डॉलर्स जो हिननि जी जेको आहे इन्वेस्टमेंट आहे, हुननि खे नुक़सान जो प्रोजेक्ट रुकी आहे, उन्हनि जा मुंहिंजा मेन माण्हू चाइनीज़ हलाइनि था ऐं मेजोरिटी त ख़बर आहे हू जेको आहे नाइंसाफ़ी कनि था, हेठि ताईं स्किल लेबर बि पंहिंजे ते वठी अचनि, त हुनजा हज़ारे माण्हू हिते आहिनि। त इन करे हींअर बि चाइनीज़ आहिनि। मुंहिंजी पंहिंजी सिस्टर जेकी आहे उनमें लीगल डिपार्टमेंट में हिनजी चाइनीज़ हपको कंपनी जी हेड आहे, उन्हनि ॿुधायो त उन्हनि खे 14 डेज़ रखियऊं हुते चाइनीज़ खे, पंहिंजे ॾींहुं गवर्नमेंट रखी चेक करे पोइ मोकिलियो आहे हिते, ऐं हिते बि हुन चेकअप कई हुई एयरपोर्ट ते। ऐं हींअर बि उन्हनि खे जेको आहे हुनजी पंहिंजा जेके डॉक्टर्स आयल आहिनि चाइना मां, जेके चेक कनि था उन्हनि खे, टेस्ट हलनि पिया। ॿुधायो वञे टीवी ते, हुकूमती लेवल ते माण्हुनि खे, जेके माण्हू इहतिजाज था कनि या जेको शागिर्द वीडियो ठाहे था मोकिलनि असांखे, त उनमें ज़ाहिर जेकॾहिं रंडक आहे त उहा चाइना जी हुकूमत जी तरफ़ां बि आहे, त उन्हनि जी प्रॉपर हुते जांच थिए पई, टेस्ट थियनि पिया, उनखां पोइ छॾियो थो वञे। ॾिसो न, उनखे वॾो ख़तरो आहे न, हाणे उन प्रोविंस में मेजर आउटब्रेक आहे जंहिंमें हज़ारे माण्हू अफेक्टेड आहिनि। जेकर किथे बि एयरपोर्ट ते वञनि था, फिर हिननि खे चाइना इनलैंड ट्रेवल करिणो आहे न हिनखे, त उहो आउटब्रेक जो ख़तरो हुन चाइनीज़ माण्हू हुजे या पाकिस्तानी या कहिड़ो बि हुजे, ओतिरो ई ख़तरो आहे। छो त हीउ जेकर तव्हां हिकु ॿिए वेझो अचो था त बल ब्रीदिंग सां बि अचे थी, वायरल बि आहे, कंटेजियस, हाईली कंटेजियस आहे, त इन करे ख़तरो तमामु वॾो आहे। ऐं हिनखे दुनिया त सारायो आहे चाइना खे, त तव्हां पंहिंजे प्रोविंस खे एतिरो लॉकडाउन कयो आहे, ॿुधायो न CNN ते बि तारीफ़ कई वई त चाइना जे हिसाब सां लॉकडाउन कयो आहे, एॾी सख़्तु सिक्योरिटी रखी अथऊं त हिकिड़ो माण्हू बि न घिरी सघे थो, न जेको आहे एग्ज़िट करे सघे थो। इहो त बाक़ियुनि जी भलाई लाइ आहे, त तव्हांखे हीअ शइ करणी आहे, जिते निकिती आहे उते ई कंटेन कई वञे, उनखां बावजूदु सभु फैली वई आहे। असांखां वधीक केसिस यूरोपियन अची विया आहिनि हलिया, अमेरिका जा अची विया आहिनि हलिया। त हाणे असां तव्हां वारी ॻाल्हि बिल्कुलु इहा आहे की असांजी इफेक्टिवनेस जेसि ताईं आहे जेको आहे हेल्थ वाइज़ हिते, त असां न पोलियो अञा ताईं ख़तमु करे सघियासीं, हेपेटाइटिस त बेशुमार आहे, गरीब माण्हू वीचारो डेंगी सालियानी मलेरिया थिए थी, उरड़ी थिए थी, डायरिया थिए थी, असां नेबुलिया बि वायरस आई पाण मलीर में जाम हुई, इनकोरंग एरिया में जाम हुई, पाणी वीचारा वज़ू करण में अचे थो, त असां उन्हनि खे क्योर कोन करे सघिया आहियूं। पर हीउ त एॾी ख़तरनाक आउटब्रेक आहे, जेके सार्स आई हुई, पर उन बि ॾिसो कंट्रोल करे विया हलिया, त इनशाला अलाह सां उमेद रखूं था। त हिकिड़ी ॻाल्हि त हींअर जेको जेकी टीम ठाही आहे हर जेको एयरपोर्ट ते, हर जेको आहे पंहिंजो सी पोर्ट ते, बाक़ी त डॉक्टर्स इस्लामाबाद खां हर पासे खां अची विया आहिनि, जेकी टीम ठहियल आहे, जेकी वॾी उन सां गॾु सिक्योरिटी मौजूदु आहे, कोई ख़िलाफ़ वर्ज़ी न थिए, हर जॻह नाला बि ऐलान थिया आहिनि उन्हनि जा, कराची एयरपोर्ट ते बि अची विया आहिनि। त उमीद आहे अलाह में बि ऐं पंहिंजे जेको आहे हुकूमत में, त हिनखे कंटेन करे वेंदा हलिया। तो हमारे जो एकदम हम नजर एयरपोर्ट पे देख रहे हैं, ये बेहतर लग रहा है आपको? जाहिर सी बात यही कर सकते हैं कि स्कैन करें लोगों को या कुछ ऐसा, जाहिर सी बात एयरपोर्ट पे भी सूरत हाल खराब होगी क्योंकि लोग तो आ रहे हैं ना, मुसलसल आ भी रहे हैं, जा भी रहे हैं, वहाँ पर जो अमला है, एक खौफ की सी फिजा है ना सारे मुल्क में, अब तो हम देख रहे हैं। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, खौफ की फिजा है। इवन ट्रैवलिंग जब प्लेन के अंदर जो लोग बैठे होते हैं उसके अंदर अगर कोई कोरोना वायरस को होल्ड करता है तो साथ बैठने वाला उसी फिजा के अंदर रेस्पिरेटरी सांस ले रहा होता है, जो कि 4 घंटे कहीं 8 घंटे की फ्लाइट है, कहीं 12 घंटे की फ्लाइट है, तो वो उसकी वजह से एक्सपैंड हो रहा है, बढ़ रहा है चीज़ें। तो बस हम दुआ ही कर सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि ये एक कुदरती आफत है जिसे हम कहें। लेकिन जितना भी ये जो अभी किट्स के हवाले से बात की, ये एक इकदाम मैं कहता हूँ कि ये अच्छा इकदाम है, मैं इसके अंदर सराहता भी हूँ गवर्नमेंट को, क्योंकि ये जितनी जल्दी वो पहुँच जाए और जितनी जल्दी हम उसको ये तशखीस कर लें, क्योंकि अर्ली स्टेजेस में, बिल्कुल अर्ली स्टेजेस में अगर तशखीस हो जाए तो फिर वो हो जाता है, कवर हो जाता है, रिकवर। आज हम देख रहे थे एक न्यूज़पेपर है सिंध का बड़ा, उसमें तस्वीर जगह शायद थे, रेंजर्स के अहलकार हैं, कुछ ट्रैफिक के अहलकार हैं, वो ड्यूटी भी दे रहे हैं तो मास्क पहने हुए, तो अभी से देखो लोगों में खौफ तो है। वो कराची की तस्वीर पब्लिश हुई, क्योंकि कराची में बड़े तादाद में, वैसे तो सारे मुल्क में हैं, तो किसी को कोई पता नहीं है, और इसका जो बोल रहे हैं, जो मीडिया पर अब तक चल रहा है तशखीस के हवाले से, या इसके फैलाव का हाथ मिलाने से भी हो रही है, किसी को हम जब भी पा रहे हैं उससे भी, और ये हम हमारे यहाँ तो ये रिवायत है मिलने से, खास करें सर कराची से खतरा बड़ा है, इसलिए कि हमारे कराची 2 करोड़ प्लस की पॉपुलेशन है सर, बड़ा सिटी है, कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, हर भात भात का शख्स यहाँ पे मौजूद है, हर नस्ल का, हर रंग का, हर बरादरी। और हम बात वो कर रहे हैं कि हम डायरिया या हम देखते हैं खसरा हो, इस पर कंट्रोल नहीं कर पाए, खुदा न खासा ऐसे, तो मतलब ये प्रोग्राम करने का या बातचीत का मकसद ये है कि जो भी जिम्मेदारान हैं, जिनकी जिम्मेदारी है, वो अपने एक्टिव हो जाएं, अभी से ऐसे नहीं कुछ सुरतयाल हो, आल्सो फॉलो द प्रीकॉशनरी स्टेप्स, हाथ मुंह बच्चे के धुलाएं, खुद धोएं, ठीक है। इस सबसे बोला गया ये कि आप अपने आप को साफ रखने की कोशिश करें, ये डॉक्टर्स भी बोल रहे हैं, चाइनीज भी, दुनिया बोल रही है कि आप 6 टाइम्स अ डे अपने हाथ भी धोएं अच्छी तरह, डिटॉल ऐसे कोई सोप से,
और फेस भी धोएं, और ख़ास पर ख़तरा है बच्चों को और एल्डरली पीपल, क्योंकि इनका इम्यून सिस्टम वीक हो जाता है, बच्चों का तो होता ही नहीं डेवलप हुआ, अब आफ्टर एज ऑफ 60 प्लस में वीक हो जाता है, तो उनको ज़्यादा ख़तरा है। इस पर जो हम डॉक्टर मिर्ज़ा साहब थे उन्होंने क्लियर कहा कि 3% इसमें अमवात का ख़तरा बहुत होता है अर्ली स्टेज में, क्योंकि वो लोग उनकी वीक होती है इम्यून सिस्टम की वजह से। अच्छा सर, जैसे हमने कहा जाहिर सी बात है इस पर जितना हम बात करें वो कम ही होगी, ये तो एक कुदरती आफत भी हम कह लें, एक आफत हमारे यहाँ और महंगाई की भी आई हुई पाकिस्तान में, अगर हम उस पर ही बात करें उसका, हम देख रहे हैं कि वज़ीर आज़म साहब भी बोल रहे हैं कि ये एक माफिया है, मुनज़्ज़िम माफिया, वो ये इस तरह की चीज़ें फैला रही है, और पीटीआई के कुछ रहनुमा जिनके बयान टीवी पे भी चल रहे हैं, पब्लिश भी हों, वो ये कह रहे हैं कि उन माफिया में से जो बड़ी तादाद है वो हमारे सिफों में बैठे हैं, लेकिन अब तक हम देख रहे हैं उस पर भी हम कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। देखें, इसके लिए तो कंट्रोल करना इतना मुश्किल नहीं है, सब लोग जानते हैं कौन लोग गवर्नमेंट के अंदर जो इसके अक्रॉस द बोर्ड करें, मैं ये नहीं कह रहा कि सिर्फ गवर्नमेंट के अंदर जो MPAs या MNAs हैं या गवर्नमेंट से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, जो बासर अफराद हैं जो माफिया में, अगर अपोजिशन में से भी कोई है तो अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, क्योंकि इससे जो है वो पीपल ऑफ पाकिस्तान आप कह लें या जो हमारी आवाम है वो सफ़र कर रही है। तो मैं ये समझता हूँ कि इसके अंदर देर नहीं करनी चाहिए। आई डोंट नो क्यों इमरान खान साहब ने एक जगह पे बात तो की है, आज मुझे पता चला है कि उन्होंने कहा है कि हम ये करेंगे, लेकिन कर क्यों नहीं रहे? जब ये पानी हमारे सर से ऊंचा हो जाएगा क्या हम तब करेंगे? क्योंकि शुगर के हवाले से तो एक मतलब इतना प्राइसेस के अंदर फ़र्क आ रहा है, और आप ये आजकल देख रहे होंगे कि सिंध गवर्नमेंट ने एक इकदाम किया है कि हम जो आटे की बोरी है 430 रुपये की, जो कि ब्लैक हो रहा है, कोई 600 की बेच रहा है, कोई 700 की बेच रहा है, तो वो हम अपने डिप्टी कमिश्नर्स और ज़िले इंतज़ामिया के तहत ट्रक्स जाके लग रहे हैं और लोगों को बासानी फराम कर रहे हैं, लेकिन ये भी सफिशेंट नहीं है, इतनी बड़ी आबादी है। हाँ। लेकिन बात ये है कि वो कतरा कतरा ही समंदर बनता है, लेकिन एक पॉजिटिव जेस्चर है। तो इसके हवाले से शुगर के हवाले से जो चीज़ है उसकी वजह से भी मेरा ख्याल है कि वफाकी हुकूमत को फ्रंट पर आके और कोई ऐसा इकदाम करना चाहिए जिससे आवाम को रिलीफ मिल सके। हम ब्रेक ले लेते हैं, फिर शाह साहब से इस पर मजीद हम बात करेंगे। नाज़रीन वठो ना मुख्तसर ब्रेक। जी नाज़रीन, ब्रेक हम पोइ बरो बीहर अवां के भलीकार चऊं था, असीं हाण ज़िक्र करे वियासीं जी जेका वधंदड़ महंगाई आहे सजे मुल्क मां दाह अचे पई, ऐं PTI हुकूमत ते तमामु घणी तनक़ीद थिए पई। हाण माशी टीम बि वज़ीर आज़म साहब ठाही आहे, जेका उन पहिरें त तयन कंदी जो इहा वधी कीअं आहे, उनजा ज़िमेदार केरु आहिनि, पोइ उन ते ज़ाब्ते जे लाइ बि त उन ते पाण शाह साहब खां मालूम कंदासीं। शाह साहब, हीउ जेको एतिरे ते सूरत हाल पहुती वञे, ज़ाहिर हाणे हिकिड़ी कमेटी बि ठही आहे जंहिंमें दाऊद साहब बि आहिनि, त असद उमर साहब बि आहिनि, हफ़ी शेख साहब, हमाद अज़हर, ॿिया 5 वज़ीरनि ते ॿुधायमि, त छा पहिरियों हुकूमत खे ख़बर न पिए पई मीडिया ते मुसलसल आयो पिए या दाहूं थियूं पियो, या अञा ते चयो पियो त ज़िमेवारनि जो तयो नसीब कंदासीं, गॾो गॾु इहे बयान बि अचनि पिया त उन्हनि मां खोड़ माण्हू असांजे सिफ़नि में वेठा आहिनि, कुझु अपोज़िशन में बि आहिनि, त इहा अञा ताईं हुकूमत खे ख़बर न पई छा तंहिंजा ज़िमेवार केरु हुआ, खंड ख़ासि तौर ऐं अटे जा बोरा क्लियर। 5 मिंट लॻंदा त क्लियर, ॿ इशू आहिनि, हिकिड़ो खंड जो, शुगर, ॿियो अटे जो। ठीकु आहे साईं, खंड जो जेको इशू अथव उन में बेसिकली जेको आहे होल्डिंग न आहे, आउं त अर्ज़ु कयां, इन करे होल्डिंग न आहे जो असां तालुक़ु आहे, ऐं पाण जेको सिंध ग्रोअर्स एसोसिएशन जो हींअर एक्टिंग प्रेसिडेंट आहे, वालिद साहबु आहे, त इहे असांजी सम्झो शुगर मिल्स आहिनि जे ख़िलाफ़ असां हमेशह हलंदा आहियूं, पर हींअर असां इन करे उनखे डिफेंड कोन था कयूं, छो खंड मार्केट में 80 जे क़रीब अची वई आहे, त एतिरो रेट मिले पियो जो हू ठाहिनि था, गरम ई मार्केट में कढनि पिया, छो अहिड़ो रेट उन कोन मिलंदो, वधीक प्रोडक्शन थी रेट किरंदो उन जो, इन करे एक्चुअल रीज़न इहा आहे कि पोइ तव्हांजे प्रीवियस 2-3 साल तव्हां ॾिसो त तव्हांजी खंडु जेको 50+ हलंदी आई आहे, ऐं लास्ट 2 ईयर खां असां वटि सिंध जेको आहे लार्ज प्रोड्यूसर आहे शुगर जो। ठीकु आहे, वधीक असां वटि तमामु घणियूं लारी बेट मिल आहिनि सिंध में, जेको आहे हिन साल पाणी बहितर हो, लास्ट ईयर पाणी तमामु घटि हो, त शुगर केन प्रोडक्शन घटिजी वई। आम ज़मीदार जेको नंढो ग्रोअर आहे उन जेको आहे शुगर केन मां हथु कढी छॾियो, त हीउ 14 महीना बीहे थो, पोइ लहे थो 400 मण 300 मण, त मुंहिंजो वारो नथो कयां, ख़र्चु कोन थो निकिरे, त हू कॉटन ते वियो हलियो, जेको कॉर्न आहे, मकई, ॿियूं शयुनि ते वियो हलियो, हिन मां हथु कढी वियो हलियो, असां पाण उन में वियासीं, असांजी माशाल्लाह सुठी होल्डिंग आहे, पर 250 एकड़ मां असां 125 एकड़ ते अची विया हलिया, त हीअ फीज़िबल नाहे रही। त जॾहिं तव्हांजी एकरेज एतिरी घटिजी वई हली, जो जेको शुगर केन हूंदो हो उन में 45% डिक्रीज़ आयो क्रॉप में, जॾहिं क्रॉप में डिक्रीज़ ईंदो त प्रोडक्शन खंडजी घटंदी, घटंदी त तव्हांजो जेको शुगर मिल्स जो हूंदो आहे पाण में कॉम्पिटिशन वधंदी आहे, आउं क्रशिंग कयां हुजे थो, आउं क्रशिंग कयां, हिन जी टारगेट हूंदी आहे जेको आहे 1.5 करोड़ खां 2 करोड़ माण्हू
पर जेकी शुगर मिल जी कैपेसिटी आ उन जी पाजी पूरी नथा कन त लॉस त खन त इने कंपटीशन पहले ही रेट शुगर केन जा माशाल्लाह सा देखो पौ 5 6 साल का पो वणी एड़ा थे जमींदार कुछ जेको जो कॉटन थक जी वई बारिश में त बर्दाश्त किया त हाने जरे यो डिमांड एंड सप्लाई जी थ्योरी अप्लाई थे दी ते स्टॉक कोई कौन पे खंड करे जो इन रेट में कोई जो चरियो हों दिमागी तौर से तो स्टॉक कह हर मिल वो माल ठाए पो ए मार्केट में आने पो पर छो तो कमंद की घटताई के प्रोडक्ट ही घट पो ठे इन शही है उन तरीको ये यह पॉलिसी होंगी गवर्नमेंट की तो भाई ओपन मार्केट आज कोई स्टॉक करे तो खिलाफ़ कार्रवाई कर सके थी हुकूमत कार्रवाई कर सके थी कोई स्टॉक आए को कार्रवाई थी को इनमें ही तरीको है गवर्नमेंट सब्सिडी प्रोवाइड करे मिल ओनर्स के तहत 10 या 20 रुपया घट जो है खंड दियो असा ता के दियो इन के अलावा बे कानूनी ऑप्शन कोन है तावर पर पीटीए हुकूमत सब्सिडी के खिलाफ आ भाण ते बिन से खत्म कर छियो बस सेवन प्रायोरिटी केडी शे के देनी है अट्टे के या खंड के अट्टो हर कोई वधिक इस्तेमाल करे तो हर के बच्चो खाए तो पोड़ो खाए तो हर कोई खाए तो घर में अट्टे जो बहरान सिंध में पंजाब में अलग है आऊं ता खुली गल कंदो इंसान उन ना जुल्म आ पंजाब में जो अट्टो आए बे सुबन में जो अट्टो जी कीमत वधी है या माफिया है या माफिया है सही छो तो लास्ट ईयर सिवाय सिंध सूबे बाकी सभी प्रोक्योर कई कणक ठीक है याद हों लेट बारिश पंजाब में पयो यहाँ बी रीजन अव तो पंजाब जी शेखुपुरा ही पो गुजरावाला ही पंज जिलों को बेल्ट जो ना यो एतरी कणक जो प्रोड्यूस कह सिंध का कह इतने आखिरी ब लेट बारिश पयू तैयार हुई कण हार्वेस्ट वाली वह कण किरी किरी बी बारिश टे ढी बुडी हुई बुडन का कण को बचंदी खजाया थी वही उन्हें अच्छी सिंध में खरीदारी कई ठीक है एज अ प्रोविंस वो भी फेडरेशन आयो उनको हक हो सिंध हुकूमत छो तो उन टाइम से प्रीवियस ईयर जहाँ उन 9 अरब रुपया सिंध बैंक का खड़ी उदा कर्ज उन कण खरीद कई जी वो पे कर अखबार में आया सिंध बैंक इन वेही वही जो हिंसर 2 अरब जो उनके बेल आउट पैकेज दिनों अं तो उन पैसा दे को सकता तो उनके फर्दर लोन दिनों को उनके लास्ट ईयर पाँगी हिस्ट्री पाकिस्तान की मैं जैसे पाकिस्तान जो सरप्लस कर लगो आ 97 का तो खरीदारी को सूबे वो कें को कई सिंध को कई हिंसर साई गाल कई कणको प्रोविंस विराए पो सब कर यो जो 1450 के रेट से पार्को वफाक दिनी जो 4 लाख टन जी खरीद कर भी अचे पी पाया पर उनके भी अजा भी जो है ट्रांसपेरेंट न थी जैसे हिसाब से थियन खे तो हर जगह मौजूद हो वो रेट कराएं उनके सप्लाई दिन चक्की वन के फ्लोर मिल्स के न पी थे इतने कुदरती अस बहरान सिंध में आए खरीदारी न क्यों इतने जी कण खरीदी वही जो होदा ओपन मार्केट थी वही जैसे गवर्नमेंट न खरीदी थी बाकी जगह होते माफियाज़ कमेटी ठही है ना एक्शन जो हाँ केतरी से चाहता था क्लियर था तो वह प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो यो फेलियर है पंजाब जो केपीके हो पंजाब में पे अच्छे केपीके असा को बुध एतरो ठीक है तो पंजाब में पीटीआई गवर्नमेंट है उनके एकदम खड़ खपन तो भाई हुकूमत खरीदारी कई स्टॉक मार्केट कर ना कडो सरप्लस स्टॉक कडो पाने पा रेट किरी पे मौलम साहब आपको लगता है वो मान भी रहे हैं कि हाँ वहाँ पर माफियाज है यहाँ पर ऐसे कह लें कि हमारी अहलियत के हवाले से यहाँ जो खरीदारी नहीं कर पाए उसके लिए हो वहाँ पर जो माफियाज हैं तो आपको लगता है ये जो एक कॉमेडी भी बनी है 5 रुकनी वो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी या हमारे यहाँ ऐसा ही होता है कि किसी भी इशू को दबाना होता है कॉमेडी बना देते हैं कि ताकि लोग फिर ठंडे हो जाए एक्चुअली वो जो आपके नॉलेज में होगा जैसे जहांगीर तरीन साहब का एक बहुत बड़ा स्कैंडल पिछले दिनों हुआ इस तरह के लोगों के खिलाफ जब तक हकीकी तौर पर एहतसाब नहीं होगा तो जब तक चेंज नहीं आ सकता अगर हम दूसरों के खिलाफ अपोजिशन के लोगों के खिलाफ करें और अक्रॉस द बोर्ड ना करें इंसाफ जो है वो यक तरफा हो तो फिर चेंज नहीं आएगा चेंज जब भी आ सकता है जब चाहे वो अपना हो या पराया हो अगर कोई गलत कर रहा है और जिसकी वजह से इस मुल्क और कौम को नुकसान हो रहा है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए लेकिन जो अभी तक हमने 1.5-2 साल के अंदर देखा उस तरह की कार्रवाइयों को और उनके रवैयों को देखते हुए लग ऐसा रहा है कि इसमें भी जो है वो कार्रवाई करने तो में इस पर कुछ दोस्त जो है मिसालें दे रहे हैं कि देखो खान साहब ने केपीके में उनके 3 जो वज़रा गुजरने हटाए वो करीबी दोस्त है लेकिन खान साहब अपने पे आते हैं तो वो कार्रवाई कर दे तो जहांगीर तरीन के हवाले से या जो भी जिम्मेदारान हैं हम किसी का नाम वैसे नहीं दे रहे क्योंकि हमारे पास कोई प्रूफ नहीं है तो वो कार्रवाई करेंगे खान साहब किसी को नहीं छोड़ेंगे खान साहब को अगर कार्रवाई करनी थी तो वो 3 बेचारे वो तो पहले ही उनका इतना बड़ा एक उनका बहुत पीछे आपने शायद प्रोग्राम्स भी देखे हों और उनके स्टेटमेंट्स देखे हों उनका काफ़ी दिनों से ये इशू चल रहा था और वो कारकर्दगी पे नहीं हटाया गया वो जाती
मतलब वही है कि खान साहब अगर आते हैं जो पीटीआई के दोस्त मिसालें दे रहे हैं कि वो नहीं देखते कि फिर मेरा दोस्त है या क्या है, अगर रूल पे नहीं चल रहा कानून पे तो वो कार्रवाई करते हैं। कानून पे अगर नहीं चल रहा तो कानून के ऊपर तो हटाना चाहिए था सबसे पहले शहरयार आफरीदी साहब को, उसके बाद फिरदौस आशिक अवान साहिबा को हटाना चाहिए था, परवेज़ खटक साहब को हटाना चाहिए था। बुज़दार के इतने इशूज़ हैं, उनका अपना स्पीकर परवेज़ इलाही बुज़दार के बारे में बोल रहा है। अगर पंजाब के जो हालात ख़राब होने की असल जो एक बहुत बड़ी वजह है वो बुज़दार साहब हैं, सीएम तो फवाद चौधरी साहब ने बयान दिया, फवाद चौधरी साहब ने भी कहा, तो इनको क्यों नहीं हटाया? तो कहने का मेरा मकसद ये है कि कार्रवाई उस हिसाब से नहीं हो पा रही और जिस हिसाब से होनी चाहिए, और इस माफिया को, इस माफिया जितनी भी माफियाज किसी भी हवाले से हैं, चाहे वो इसकी हो, शुगर के हवाले से हो, चीनी के हवाले से या वीट के हवाले से, गंदम या कपास या जितनी भी माफियाज हैं, इनका सर आज अगर हमने नहीं कुचला तो कल ये और ज्यादा और बड़ी तादाद के अंदर इस मुल्क और कौम को नुकसान पहुंचाएगा। तो इनमें वडू लास्ट वरी पीटीआई जो तो थे ना, कार्रवाई न थी तो हुकूमत जाहिर अवां दी या तनकीद अवां दी थे पई, शेख रशीद या बिया चन पे ने 2 साल जरे पूरा थन था, अढाई दिन का वरी इलेक्शन जो सरगर्मी शुरू थी ना, तो अल्टीमेट लास्ट था शेख रशीद बोल रहा है, मुझे खुद धमकी आ रही है शेख रशीद साहब, देखिए आप वहां की उनकी आपस में बात कर रहे हैं कि टीम मिनिस्टर है वो अलग चीज है, अब उस इशू पे हम नहीं आ रहे इस टाइम पे, हम बात कर रहे हैं इस बात की, देखें प्रीवियस 2 साल में, ये जो प्रीवियस 2 साल गुजरे हैं आप देखेंगे जो गंदम में सबसे ज़्यादा जो करप्शन के अंबार हैं वो सिंध हुकूमत के हैं, आपके जो है 11 अरब रुपए वसूल किए इन्होंने किनसे, मिल मालकान से, आपके 11 लोग फूड के डिपार्टमेंट के जेल में अभी तक, ठीक है अभी भी है, रिसेंट अखबार में भी आया, सबसे बड़ा स्कैंडल सखर का आया, फिर खैरपुर का आया, ये हमारे पास ये हालत है, और रिकॉर्ड में बोला गया कि 8 लाख मर्द मौजूद है, जब ढूंढा कहाँ है वो तो वो नहीं मिल नहीं रही, तो फिर आखिर इन्होंने माना तो नहीं, लेकिन पंजाब वफाक से फिर 4 लाख मर्द क्यों खरीद रहे हैं आप लोग, जब आपका 8 लाख रिकॉर्ड में पड़ी हुई है कि सिर्फ मट्टी और कचरा पड़ा हुआ है, करप्शन की बाजार गर्म है, हम किसी पर उंगली नहीं उठाते कि कौन सी शुगर माफिया है, कौन से गवर्नमेंट बैठे हुए हैं, लेकिन सिंध में 19 मिलें जिनकी हैं वो हम भी जानते हैं उन जो फर्द वायद को, तो बात यह कि देखें एक चीज जो है जो स्टॉक की जाती है जानबूझ के रेट चढ़ाने के लिए, वो चीज इस टाइम शुगर इंडस्ट्री नहीं कर रही, क्योंकि हम खुद गवाए, हम अगेंस्ट चले इनके हमेशा, हमारी वो है दुश्मनी है शुगर जमींदार और आबादगार और उनकी, हमें जंग चलती आती है, लेकिन गंदम में ये चीज जरूर हुई है कि एक तरफ नाइली है प्लस उसके साथ जो है आपकी इन इफेक्टिवनेस है कि वो गंदम आपने 4 लाख मन ले भी ली तो आपने क्यों नहीं सप्लाई की, उधर माफिया है जिसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए पंजाब में, क्यों नहीं हो रहा, गंदम उन्होंने खरीदी भी जब हुई थी अपने हिसाब से पूरी कैलकुलेट करके हुए तो क्यों नहीं वो डिस्ट्रीब्यूट प्रॉपरली हो रही, ये जरूर चीज है। ओवरऑल जो हाने आंगरियो जिकरे खजन दियो तो पीटीआई हुकूमत दे खजन वफाक में नरुगो ही गुजरी जका ही मॉनेटरी पॉलिसी जो ऐलान किया स्टेट बैंक के गवर्नर ने पान तस्लीम किया तो महंगाई में धड़ाधड़ वाद थे पे फ्यूचर में का घटताई जी भी काईड़ी उम्मीद ना है तो उन जो अल्टीमेट नतीजो तो अहां के ही भोगना पड़ो, जो पहला जो असा जो डेफिसिट टाइम जो सारो हो महंगाई हुई वो बरकरार रही या घट कौन कर सके उसा उन्हें ये तस्लीम गयो वाद मुसलसल बढ़ रही है सर 0.3% वाद होना चाहिए पर होने चाहिए कि उन्हें आखिर में यो भी चाहिए तो बेहतरी अचे पई सागी उन में ही प्रोग्राम में चाहिए तो बेहतरी अचे पे और साहब है बेहतरी की ना दसो पे ये रुझान सही आने बताओ हाने चली के नरक ना पर हाने यो बताओ मुख्य है जो मोदी असा जो कोनो ठीक है ब्लूमबर्ग मैगजीन खान साहब जो माइटरी कोने उन्हें चाहिए कि पाकिस्तान जे हिसाब से बेहतरी अचे शर्त गैलप सर्वे बयान के भी आया 60% जो के व्यापारी पाकिस्तान जो मुतमिन 90% मानू मुतमिन को व्यापारी मुतमिन थे सही तावड़ हियर जो तावड़ स्टॉक एक्सचेंज हले पे जो रिकॉर्ड हियर मेंटेन हले पे सही यो भी देखो करिश्मो इन दौर में ता दसो ता वट जेको आए हियर जकी पोजीशन आए ता जेके 30,000 अरब जी गाल खान साहब कई हुई आज भला इहो डिनाई कयो तो पॉइंट 10 सालन में 21 अरब डॉलर लोन वतो गयो ठीक है उन्यो भी कमेटी ठैया उन्यो भी संसार कयो पे तो वो केना पैसा इन्वेस्ट थाल उनका पो तहां के एडी सख्त शर्तन ते वठणो पयो जेको आऊं कोन तो चवा मरियम नवाज जे ट्वीट पाण चई हरियो 2017-18 ट्वीट कई डिठई कोन तो मुझे पांजे वाले साहब ठीक है तो तहां ये छा चयो वर्ल्ड बैंक आ एशियन बैंक तो तहां कूड़ा आयो चोर आयो गलत फिगर ता दियो वो चई खान साहब जी को आई अली दा खबर पई नवाज शरीफ जी अली आती तो वरी हटाई ऐसे तहां जी मीडिया सब खणी वई तहां एड़ो खाली खजानो यो सब छेड़न का पो या बेहतरी आई जो असि शर्तू मजबूरन मंजणी पे IMF जो तो हाँ वर्ल्ड बैंक भी चे भी असा लोन लेने तैयार आयो चो डॉक्यूमेंट प्यान डॉन में आया न्यूज में हर शे में आयो उन्हें एशियन बैंक चो तो बेहतरीन पॉजिटिव वनो पे जो ब्लूमबर्ग तो यो तो 5 साल ही मेंटेन करे तो ही जो है इंदर 10 साल पाकिस्तान इन हलो तो पाकिस्तान एशिया के टॉप में न पर वर्ल्ड के टॉप 20 में अची वो असा तो अला कर उम्मीद हमारी भी ख्वाहिश है कि ऐसे हो पाए ख्वाहिशों के ऊपर मुल्क नहीं चलते सर फैसल वाडा साहब की भी ख्वाहिश थी एक हफ्ते के अंदर क्या होने वाला था
टाइम हमारे पास बिल्कुल कम है, सुबह हुकूमत बयान दे रही है कि ये साजिशें कर रही है हुकूमत के खिलाफ, फिर हम सुनते हैं कि वजीर आजम और वजीर आला में इत्तफाक हो गया, एक नाम भी चलना शुरू हो गया मुश्ताक महर साहब का, फिर पता चला कि काबीना ने मौखर कर दिया, तो ये मामला अब कहाँ पहुँचा है ये? लेकिन सबसे पहले तो मैं इस जिसको भी हम डिसाइड करते हैं, सबसे पहले हमें ये देखना होगा कि आईजी का काम है क्या करना। आईजी का काम क्या प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करना है, हुकूमतों के खिलाफ एक दूसरा अपोजिशन के खिलाफ बातें करना है, बयानबाजी करना है, या उनका काम लॉ एंड ऑर्डर कंट्रोल करना है? अनफॉर्चुनेटली ही लैक्ड, जो कलीम इमाम साहब हैं वो इस सूबे के अंदर जो कानून नाफिस करने का जो तरीक़ेकार जिस तरह से होना चाहिए था, क्राइम रेशो जो बढ़ गया इतना ज़्यादा, बहुत ज़्यादा चीज़ें हर चीज़ के अंदर वो डायरेक्टली उन्होंने एमपीएस एमएनएस को लोगों को जो है वो और भी बहुत सारी चीज़ों तो के मसला पैदा यहीं से हुआ कि एमएनए एमपीएस मिनिस्टर पर उन्होंने सवाल नहीं, उठाया नहीं, और भी नहीं, नहीं सबसे मसला सबसे पहले पैदा हुआ कि जब मीडिया में बहुत ज्यादा हाइप तब से बनी नहीं नहीं मीडिया नहीं मीडिया में नहीं सबसे पहले मसला शुरू हुआ कि जो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन थी वो पूरे सूबे के अंदर पहले जो हमारा इनसे पहले जो थी वो बेहतर थी, उसके बाद जो है वो क्राइम रेट बहुत बढ़ने लगा। आप देखें कि मर्डर्स की तादाद कितनी बढ़ गई, उसके अलावा और बहुत सारी वारदातें, मोबाइल छीनना और पूरे अक्रॉस द बोर्ड डाके और इस तरह की चीज़ें बहुत बढ़ गई। तो जिसके ऊपर बासपुश की गई तो उसके जवाब के अंदर आपने देखा कि अगर अच्छा एक थोड़ी सी एथिक्स इंसान के अंदर होती है वो ये होती है कि अगर मुझसे कोई गलती हो और या किसी से भी कोई गलती हो तो तरीक़ेकार ये होता है कि इंसान उसको एडमिट करता है और उसको जो है वो कोशिश करता है सही करने की, ना कि वो आगे से अकड़ के और इंतकामी कार्रवाई, मैं ये कहूँगा कि इंतकामी कार्रवाई। तो अभी मुख्तसर आपसे जानूँ फिर टाइम पूरा पर शाह साहब से, तो कोई पेशरफ्त हुई या वहीं पर सूरत है डेडलाइन पेशरफ्त है? हम जाहिरी बात है सूबाई खुद मुख्तारी का दौर है और तरमीम हो चुकी है, सी एम जो है चीफ एग्जीक्यूटिव है और हमारा ये ज़रूर लिखा है कानून के अंदर कि मुशावरत हमारी और प्राइम मिनिस्टर की होगी, बट इससे गवर्नर से भी अगर हम बात करते हैं तो हमारी एक जज्बा खैर सगाली हो सकता है, एक फ्रेंडली उसके ना, लेकिन कहीं कानून में नहीं लिखा कि उनका कोई हक बनता है कि किसको आईजी लगाना है, वो सीधा सीधा गवर्नमेंट का इख्तियार है, सिंध गवर्नमेंट का, और हमने जो हमारे नाम है वो हमने दे दिए हैं प्रपोज और इंशाल्लाह वही। अच्छा शाह साहब उन्होंने ही जगह जो पंजाब जो केपी जो मिसाल है उतने चार चार पंच पंच थी चुका है आईजी चेंज आए उन्होंने जी जैसे तब्दीली आई कदें भी काबीना में मंजूरी जो असा कौन बुधो एकड़े रीते नाल हो बे रीते उते बे मानो अची रियो इते पूरे महीने का मुशावरत मुकम्मल न पई थी। अंडरस्टैंडिंग दसो पंजाब है केपी के में पुलिस के पूरो इंडिपेंडेंट दिनो होया बट उन वस्तु तो पान हलायो ता इंटरफेयर कौन कंदा सी ता मसल खान जो केस उठो केपी के में वडी हाईलाइट थी ओ केस हो पुलिस ने बिठो आजम सवाती फोन न खाई जाए तो वो भी हट जी वो उन्हें माफी करी ना जी मिनिस्ट्री वही इस्तीफा है नहीं मिनिस्ट्री इस्तीफा है नहीं वो सुप्रीम कोर्ट में केस थी तो दे नहीं ना साईं हर ता जो हते ता जो हियर ता भी शे छरे हाई कोर्ट छा छे ऑर्डर दिनो डीआईजी आई एसपी बहाल ठीक है हाई कोर्ट फैसलो नो असा ना हाई कोर्ट के कोर्ट के असा कंट्रोवर्शियल कौन ठाइंदा से ठीक है वाजदार रे जी मुख्तसर साईं बार बार चंद पूरो ना से बुदो शिकारपुर में सब का क्राइम रेट हाया सब का सिंधपुरे में हियर या गाल कोई लिकल ना है सब मजन था गाल के तहां जे हिय ता सो वही तहां के खपे त इंडिपेंडेंट आईजी जको जको न्यूट्रल हो जे हियर ता सो बदन पंज नालन में कोई एड़ो कोन न्यूट्रल जको मुझे ख्याल में ता है मुझे ख्याल में ता है सनाल अब्बासी जड़ो मानो ही कोने कोई बे पर उन ते इत्तेफाक ना पियो थे उन ने ही सुबो भी देई हा नथो मने उन गाल के अच्छा हां मुश्ताक महर साहब दे नालो हो मुश्ताक महर ते अचो या पांजो जको जमाली साहब आ उन ते अचो ही ब नालन ते सर गाल बुदो हियर ता महीनो भी कोन थवा मिर्ज़ा जी बनी ते वफाकी वजीर जी जको आ घरवारी उन जी भई उन बनी कब्जो कयो वयो पुलिस एक्शन वतो सराउंड थे वयो सही घणा इश्यूज हन उते तो पूरे मेरिट ते मेरिट ते नौकरी पे इनी वजन हियर एडी खोजा केडो नो कयो एडी खोजा तो पार बेसिकली बॉन जियालो आ उन केडो नो कयो उन मेरिट ते नौकरी नी मेरिट ते प्रमोशन कया जदे उन में एकडे मानो के डिग्री शुगर मिल जे जीएम के बड़ी भी सवाल है सूबे हुकूमत जो दिक्कत पंजाब में चार थिंदी है सूबे खुद मुख्तारी है सिंध में गाल अच्छी थी कमदार खपे ता कमदार नहीं नहीं सर आप वहां पे पंजाब के अंदर आप मुशावरत नहीं करते नून लीग से आप मौलाना फजलुर रहमान से बलूचिस्तान में मुशावरत करके आप लगाते हैं आईजी ये तो सीधी सी बात है ये तो कमदार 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 कभी कमदार कर दो शाह साहब बड़ी मेहरबानी मामा जी मखदूम साहब आपका बहुत शुक्रिया आपने हमें टाइम दिया नाज़रीन आज के प्रोग्राम में फिलहाल इतरो ही एंडिंग वरी भी असा इन दुआ से करना से ही जो खतरनाक वायरस पकड़ियो आ जने करे सजी दुनिया इन वक्त खौफ में वरतला स्पेशली पाकिस्तान जे मानो भी तो उन दे जाब्तो अची सके जितरो जल्द आई जेके जिम्मेदार आ हन उन के पांजे जिम्मेदारी जेका उन में का भी नाहली जेका नकण खपे छा कण कुछ फर्दन जी नाहली जे करे ये न थे जो पूरी कौम के उन जो नतीजो भोगनो पेजी वने आज के प्रोग्राम में फिलहाल इतरो दी इजाजत अल्लाह नेगेबान।